मेरे बच्चे को छोड़ दो, मुझे खा लो। जब कातिल खुद उसका बेटा हो तो माँ इंसाफ मांगती है या प्यार। आधी रात का समय था। आसमान में काले बादल गरज रहे थे और मूसलाधार बारिश जंगल को भिगो रही थी। जब जब बिजली चमकती, पेड़ों की परछाइयां डरावनी आकृतियां बना लेती। उसी पल दूर कहीं भेड़ियों के रोने की आवाज आई। यह आवाज सुनते ही विधवा बकरी चमेली की आंख खुल गई। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। बल्लू, खुशी, तुम कहाँ हो? वह घबराकर झोंपड़ी से बाहर निकली। बारिश उसके शरीर पर बरस रही थी। मेरे बच्चे कहाँ चले गए? मैंने कितनी बार कहा था, अंधेरा होने से पहले घर आ जाया करो। उस अंधेरी बारिश में उसकी आवाज दबती जा रही थी, मगर माँ की पुकार रुकने को तैयार नहीं थी। वह पेड़ों, झाड़ियों और कांटों के बीच भटकती रही। हर आवाज उसे किसी दरिंदे जैसी लगती। वह सारी रात जंगल में भटकती रही। बारिश, बिजली, डर, लेकिन उसके कदम नहीं रुके। आंखों में नींद नहीं थी, दिल में सिर्फ डर था। जब सूरज की पहली किरण निकली तो चमेली की आंखें सूजी हुई थीं। शरीर थका हुआ था, मगर उम्मीद अब भी जिंदा थी। रास्ते में उसे एक हिरण मिला। हिरण ने उसे देखा तो चौंक गया। चमेली, तुम इस हाल में? रात भर कहाँ थीं? चमेली रोते हुए बोली, मेरे बच्चे रात से गायब हैं। क्या तुमने उन्हें कहीं देखा है? हिरण ने इधर उधर देखा, फिर धीरे से कहा, मैंने तो नहीं देखा, मगर चमेली, आजकल जंगल के बाहर से अजनबी जानवर आ रहे हैं। कमजोर बच्चे उनका पहला निशाना बनते हैं। चमेली की आवाज कांप गई। ऐसा मत कहो, मेरे बच्चे जिंदा हैं। माँ का दिल झूठ नहीं बोलता। हिरण ने हल्के स्वर में कहा, ईश्वर करे तुम ठीक कह रही हो। आगे भालू मिलेगा, उससे भी पूछ लेना। चमेली आगे बढ़ गई। कुछ दूरी पर एक भालू शहद की तलाश में था। उसने चमेली को देखा तो रुक गया। अरे चमेली, इतनी परेशान क्यों लग रही हो? चमेली ने उसे सारी बात बता दी। भालू ने गहरी सांस ली। मैंने रात में शोर सुना था, मगर ये नहीं जानता कि वो तुम्हारे बच्चे थे या कोई और। जंगल बहुत निर्दयी हो गया है चमेली, लेकिन हिम्मत मत हारो। आगे बंदर है, वो हर जगह कूदता फिरता रहता है। शायद उसने कुछ देखा हो। चमेली ने सिर हिलाया और आगे चल दी। पेड़ पर बैठा बंदर उसे देखकर नीचे उतर आया। अरे खाला चमेली, इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रही हो? चमेली की आवाज भर आई। बच्चे खो गए हैं। बंदर ने सिर खुजाया। रात को मैंने नदी के पास बच्चों को खेलते हुए देखा था, एक बकरे के साथ। मुझे लगा सब ठीक है, इसलिए मैंने कुछ नहीं कहा। नदी? चमेली के कदम तेज हो गए। नदी के किनारे वहां पहुंचकर उसने वह दृश्य देखा जिसने उसकी जान लौटा दी। बल्लू और खुशी पानी के पास खेल रहे थे। साथ में एक बकरा खड़ा था, गुलाब। मेरे बच्चे! माँ! बच्चे चीख पड़े और दौड़कर उससे लिपट गए। चमेली की आंखों से आंसू बहने लगे। वह कुछ बोल नहीं सकी। गुलाब आगे बढ़कर बोला, माफ करना, रात हो गई थी। मैंने सोचा सुबह खुद छोड़ दूंगा। चमेली ने सिर झुका लिया। बस शुक्र है, मेरे बच्चे जिंदा हैं। दिन गुजरते गए। बच्चे रोज नदी के किनारे खेलने आने लगे। चमेली भी साथ आने लगी। खामोश निगाहें, धीमी बातें, टूटे दिल। चमेली और गुलाब एक दूसरे को समझने लगे। एक दिन गुलाब ने धीरे से कहा, चमेली, अगर बच्चे माने तो क्या मैं उनका बाप बन सकता हूँ? चमेली खामोश रही, फिर बोली, मेरे बच्चों को बाप की बहुत जरूरत है। बच्चे अब गुलाब के साथ रहने लगे। जंगल ने चमेली को कुछ दिनों की मोहलत दी, बस इतनी कि वह दोबारा जीने का धोखा खा ले। एक शाम गुलाब चारा लेने गया और वापस नहीं आया। शाम गहरी हो गई, सूरज डूब गया। जंगल खामोश था। चमेली बार बार झोपड़ी के बाहर आती, रास्ते की तरफ देखती, फिर बच्चों को सीने से लगा लेती। खुशी ने पूछा, माँ, गुलाब कब आएगा? चमेली ने झूठ बोल दिया। गुलाब अभी आता ही होगा। मगर रात हो गई और गुलाब नहीं आया। अगली सुबह एक हिरनी दौड़ती हुई आई, सांस टूट रही थी। चमेली, शेर ने गुलाब को मार दिया। चमेली वहीं बैठ गई।
आवाज नहीं निकली, आंसू भी नहीं। उस दिन के बाद वह 3 बच्चों की मां थी, बलू, खुशी और गुलाब का बच्चा पंटू। समय बदला, दिल नहीं। दिन बीतते गए, चमेली ने किसी बच्चे में फर्क नहीं रखा। तीनों को बराबर दूध, बराबर प्यार। मगर पंटू का दिल बराबर नहीं था। वह देखता कि बलू और खुशी मां के पास सो रहे हैं। वह देखता कि मां पहले उन्हीं को आवाज देती है। उसके दिल में जहर उगाया। ये मेरे नहीं है, ये माँ भी मेरी नहीं है। वह देखता कि मां पहले उन्हीं को आवाज देती है। उसके दिल में जहर उगाया। एक दिन चारा कम था। बलू और खुशी ने पहले खा लिया। पंटू पीछे रह गया। उसने दांत पीस लिए। उसी रात उसके दिल में फैसला हो गया। अगली सुबह पिंटू हंसते हुए बोला, आओ कुएं के पास खेलते हैं। बल्लू और खुशी मान गए। खेल खेल में पिंटू ने धक्का दे दिया। फिर सन्नाटा छा गया। कुआं खाली हो गया। जब चमेली पहुंची तो वहां सिर्फ शांत पानी था। बल्लू और खुशी हमेशा के लिए चले गए। जंगल का दरबार लगा। शेर सामने बैठा था। चमेली आगे बढ़कर बोली, मेरे बच्चे को छोड़ दो, मुझे खा लो। पिंटू कांपने लगा। रोते हुए बोला, मैंने मारा है, मैंने। चमेली ने पिंटू को अपने सीने से लगा लिया। आंखों से आंसू बह रहे थे। फिर भी यह मेरा बच्चा है। शेर चुप हो गया। पूरा जंगल खामोश था। कुछ देर बाद शेर बोला, आज मैंने जान लिया, माँ तो माँ होती है। वह न सही देखती है न गलत गिनती है। वह बस अपने बच्चे को दिल से लगा लेती है। पिंटू को छोड़ दिया गया। चमेली ने सब कुछ खो दिया, मगर मां होना नहीं छोड़ा। मां का दिल इंसाफ नहीं मांगता, वह सिर्फ प्यार देता है, चाहे दर्द कितना ही बड़ा क्यों ना हो।